Good morning, students. How are you all? I welcome you in EVS online class. And in previous video, we have done chapter number 10, testing and eating. Right? In this we have complete E part, only one question is left that we will finish up today. So we are going to do E part, last question, answer the following questions. The last video we have done up to question number 7. And today we are going to do the last question, that is question number 8. What are scratching birds? So answer, scratching birds like cock and hens. Scratching birds like cock and hens has strong feet, has strong feet with three toes in front, with three toes in front and one at back. Okay, they have three toes in front and one at back, and these strong feet here H is small, strong feet help to scratch the ground, to search seed, and insects. Okay, here H is small, wherever it is used in between, that is small. Okay, don't use big S. Capital S, small s, okay? So scratching birds like cock and hens have strong feet with three toes in front and one at back, and these strong feet help them to scratch the ground and to search seed and insects. So this is your last answer, and now this lesson is complete, and now we proceed to the new topic, to the new lesson, chapter number 11. So today we are going to start the new lesson, that is chapter number 11, houses, then and now. So in this lesson we are going to read about the house.
As we know that everyone has house, and house protect us from cold, heat, rain, thieves, wild animal, etc. Okay? So in this lesson we are going to read that before पहले घर कैसे होते थे and now houses are. So houses, take out page number 68. So in this we are going to cover the topics, that is houses long ago. Then we are going to read houses we have today. Then in this lesson we are going to read in houses we have today, houses in villages. Then we are going to read houses in cities. Then we are going to read slums. So this is the main heading, houses we have today. In the houses we have today, we are going to read the three topics, that is houses in village, but village mein ghar kaise hote the, houses in cities, cities mein ghar kaise hain, and house slums. Okay, so first we are going to cover, that is houses long ago. So take out page number 68 and start reading behind me. Okay, please listen it carefully. In earlier times, people lived in houses that were made from locally available materials such as woods and bricks. तो जो पहला टाइम होता था उसमें जो लोग घरों में रहते थे वो किस चीज़ से बने रहते थे, वो जो लोकली मटेरियल्स होता था, जैसे लकड़ी है, ब्रिक्स है, ईंट है, सीमेंट है, उससे घर बनाए जाते थे पहले टाइम में, जब आपके दादा दादी से भी पहले वाले परदादा दादी जी वगैरह, तो तब घर किस चीज़ के बनते थे, वुड के बनते थे और ब्रिक्स के बनते थे, सीमेंट के बनते थे. Then the houses were usually one or two storied. और जो घर होते थे वो basically वन स्टोरी होती थी, सिंगल स्टोरी होती थी, या डबल स्टोरी होती थी, टू स्टोरीज होती थी. ओके, द रूफ्स ऑफ द हाउस वर बिल्ट हाई. जो उनकी रूफ्स, रूफ मीन छत, जो घर की छत होती थी वो ऊंची होती थी. एंड द विंडोज़ वर क्लोज टू द सीलिंग. सीलिंग मीन छत आपकी, ठीक है. तो जो विंडोज़ होती थी वो छत के पास होती थी. क्यों? दे एक्ट एज वेंटिलेटर टू लेट एयर एंड लाइट इन. तो वो क्या करती थी, वो वेंटिलेटर्स का काम करती थी, जिससे कि फ्रेश एयर आती थी अंदर और लाइट अंदर आती थी. ओके, इन हाउसेस मेड ऑफ वुड. जो घर लकड़ी के बने होते थे. प्लेसेस प्लेस पीपल प्लेस ब्रांचेस ऑफ नीम एंड केकर ट्रीज ऑन द फ्रेम्स टू प्रिवेंट टर्मिट्स फ्रॉम हार्मिंग द वुड. तो जो लकड़ी के घर होते थे उसमें पीपल जो लोग थे वो ब्रांचेस रखते थे. किसकी? नीम की ब्रांचेस रखते थे और केकर ट्री की ब्रांचेस रखते थे, ताकि जो लकड़ी को कीड़ा लगता है उससे बचा सके. नीम के पत्तों से और केकर के पत्तों से कीड़े नहीं लगते थे लकड़ी को. तो इस पैराग्राफ में हमने पढ़ा कि जब पहले टाइम था तो जो पीपल वो कहाँ रहते थे, वो कौन सा मटेरियल यूज़ करते थे, वुड्स और ब्रिक यूज़ करते होते थे, क्योंकि वो उनके आसपास वो चीज़ें अवेलेबल थी, ठीक है. फिर जो हाउसेस थे वो सिंगल स्टोरी या डबल स्टोरी होते थे. फिर जो रूफ़ थी घर की वो ऊंची होती थी, और जो विंडोज़ हैं वो सीलिंग के पास होती थी, ताकि जो हवा है और जो एयर है, जो लाइट है, वो आसानी से पास कर सके. और जो लकड़ी के घर बने होते थे वहाँ पर पीपल नीम की और केकर ट्रीज की ब्रांचेस रखते थे, ताकि जो कीड़ा है, लकड़ी को लगने वाला कीड़ा, उससे घर बचा रहे, कीड़ा ना लगे. ओके, तो दिस इज योर फर्स्ट पैराग्राफ. नाउ सेकंड पैराग्राफ. मोस्ट हाउसेस हैव अ लार्ज काउंटर यार्ड, सॉरी कोर्ट यार्ड
for children to play, and some houses had a tulsi plant in the middle of the courtyard. तो वो कह रहे हैं कि कुछ घरों में, जैसे हम रामायण वगैरह आप देखते थे टीवी में, तो वहाँ पे क्या होता था, कोर्टयार्ड होता था, एक ऐसा घर का आंगन मानते होते हैं जहाँ पर बच्चे खेल सकते हैं, जहाँ पर तुलसी का प्लांट भी होता था. अब आपके घरों में भी हो सकता है, तो अगर आपको देखना है तो रामायण के टाइम में हम देखेंगे तो वहाँ पर आप देखते होंगे एक ग्राउंड सा है और बीच में ऐसे जैसे ये एक ग्राउंड बनाई हुई है और इसके बीच में यहाँ पर तुलसी माता का प्लांट है, राइट. और यहाँ पर बच्चे खेल भी सकते थे. तो मोस्ट हाउसेज हैव अ लार्ज कोर्टयार्ड फॉर चिल्ड्रन टू प्ले. कुछ लोगों के कोर्टयार्ड बने हुए थे ताकि वो बच्चे खेल सके. एंड सम हैज अ तुलसी प्लांट, और उसमें तुलसी प्लांट की भी पूजा की जाती थी. सिंस इलेक्ट्रिसिटी डिड नॉट एग्जिस्ट इन दोज डेज, उन दिनों में इलेक्ट्रिसिटी में बिजली करंट नहीं था. The walls had in built spaces or alcoves to place lanterns or candles. तो वो कह रहे हैं कि तब लाइट नहीं थी, तो लाइट के लिए उन्होंने वॉल्स के बीच में थोड़ी सी जगह छोड़ी. जैसे ये सपोज आपकी वॉल्स हैं, ओके, तो इस वॉल में उन्होंने ये जगह छोड़ी हुई है और यहाँ पर आपकी यहाँ पर जगह छोड़ी है कि यहाँ पर वो कैंडल या लैटर्न जगा सके और घर पे लाइट आ सके, ओके. पीपल कोटेड द फ्लोर एंड वॉल्स विद अ मिक्सचर ऑफ कॉर्डम एंड मड टू कीप इंसेक्ट्स अवे. और जो लोग थे वो जमीन, फ्लोर मीन जमीन पर और दीवारों पर काउडन जैसे गोबर होता है और मड को इकट्ठा करके दीवारों पे और ज़मीन पे लगाते थे ताकि जो कीड़े मकोड़े हैं, इंसेक्ट्स हैं, वो घर से दूर रह सके. तो फर्स्ट पैराग्राफ में हमने पढ़ा कि जो पीपल हैं वो हाउसेस में रहते थे और उनके पास जो मटेरियल लोकली अवेलेबल था, जैसे वुड है, ब्रिक है, उससे घर बनाते थे. और जो घर है वो सिंगल स्टोरी या डबल स्टोरी होता था. जो रूफ्स होती थी घर की वो बहुत ज़्यादा हाई होती थी और विंडोज़ उसके पास होती थी. जो विंडोज़ थी वो वेंटिलेटर का काम करती थी, वो फ्रेश एयर और लाइट घर में रखती होती थी. और जो घर लकड़ी के बने होते थे उसमें ब्रांचेस होती थी, नीम और केकर ट्री की रखते थे ताकि वो टर्मिन कर सके, टच हार्मिंग कीड़े, लकड़ी को कीड़ा खाने से बचा सके. सेकंड पैराग्राफ में पढ़ा कि कुछ घरों में कोर्टयार्ड होता था, कोर्टयार्ड में क्या बच्चे खेल सकते थे और कुछ लोग तुलसी की पूजा के लिए भी कोर्टयार्ड रखते थे. उन दिनों में इलेक्ट्रिसिटी बिजली नहीं थी तो लोग क्या करते थे, दीवारों के बीच में एल्कोव्स या गैप रखते थे, स्पेस रखते थे ताकि वो लैटर्न या कैंडल को रख सके और घर में रोशनी कर सके. फिर हमने पढ़ा कि जो फ्लोर था वहाँ पर वो काउडंग और मड का मिक्सचर बना के लगाते थे ताकि जो इंसेक्ट्स हैं वो घर से दूर रह सके. तो इन टू पैराग्राफ में हमने ये पढ़ा. लास्ट पैराग्राफ, Many houses had a covered well in the courtyard from where the residents would fetch water. कुछ घरों में क्या होता था, इन कोर्टयार्ड में ऐसे करके कुआं भी बना होता था, ओके, वेल होता था जहाँ से वो पानी को निकालते थे. फेच मीन्स निकालना, निकालते थे. द फूड वॉज कुक ऑन मड स्टोव कॉल चुल्लास. और जहाँ खाना कहाँ बनाते थे, वो मड का ऐसे करके, आपने टीवी में भी देखा होगा, यहाँ अभी भी आप गाँव वगैरह में जाओगे तो ऐसे मड का बना होता था जहाँ पर वो चूल्हा इसे बोलते हैं, खाना बनाते हैं. And houses often had chimneys to allow smoke from the fireplace to escape. और घरों के बीच में चिमनी टाइप बनी होती थी जहाँ पर वो लकड़ी डाल के आग लगते थे और सेकते थे. Wood, charcoal and cow dung cakes were used for cooking. अब इस चूल्हे को जलाने के लिए क्या यूज़ करते थे, वो लकड़ी यूज़ करते थे, चारकोल कोला और काउडंग केक्स गोबर वगैरह यूज़ करते थे ताकि वो इस चूल्हे को जला सकें और खाना बना सकें. देयर यूज़ टू बी कॉमन किचन वेयर ऑल वुमेन ऑफ द हाउसेज वुड कुक टुगेदर. वहाँ पर एक कॉमन किचन होती थी जहाँ पर अगर जैसे आपके तीन चार भाई हैं तो वो इकट्ठे ही रहते थे और वहाँ पर एक एक घर में किचन होती थी, सारी घर की बहुएँ वहाँ पर खाना बनाते थे. द हाउसेज वर नॉट डिवाइडेड इन टू
मैनी सेपरेट रूम फॉर डिफरेंट पर्पस। जैसे अब तो हमारे पास डाइनिंग रूम आ गया, बेथिंग रूम आ गया, स्टडी रूम आ गया। पहले ऐसा कुछ भी नहीं था, पहले कॉमन ही होता था और रूम्स डिवाइडेड नहीं होते थे। ऑल द मेम्बर यूजली लिव टुगेदर एज अ जॉइंट फैमिली इन द एंसेस्ट्रल हाउस। तो जो हमारे एंसेस्टर्स मीन्स हमारे दादा पर दादा थे, वहाँ पर उसी घर में सभी के सभी भाई बहन एक भाई इकट्ठे रहते थे, कोई भी अलग नहीं रहता था, एक जॉइंट फैमिली की तरह रहते थे। टॉयलेट वर यूजली अवे फ्रॉम द मेन हाउस, और जो टॉयलेट था वो मेन हाउस में नहीं था, थोड़ा सा दूर होता था। मैनी हाउसेज हैड पम्प्स टू लेटर ऑन फ्रॉम विच वाटर वॉज यूज फॉर कुकिंग एंड वॉशिंग। और वहाँ पर हैंडपम्प्स होते थे, वहाँ पर हैंडपम्प पर जाके वो पानी इकट्ठा लेके आते थे ताकि वो खाना बना सके और कपड़े वगैरह धो सके। तो इस पूरे में हम करते थे ताकि वो बर्न कर सके, और सभी के सभी टुगेदर ही रहते थे जॉइंट फैमिली की तरह, और जो वुमेन थी वो सारी इकट्ठी बन के खाना बनाती थी। So you have to read this lesson. That's all for today. Thank you and have a nice day.